क्रांति दूत लाला लाजपत राय। आज प्रस्तुत है श्री विश्व प्रकाश दीक्षित बटुक का लिखा हुआ नाटक। तो सुनिए नाटक क्रांति दूत लाला लाजपत राय। मैं चाहता हूं कि युवा पीढ़ी इस संकीर्ण राष्ट्रवाद के विरुद्ध संघर्ष करे जो देश की एकता में बाधा डालता है। भारत में एकता तब तक नहीं आ सकती जब तक एक भी व्यक्ति इस विचार का है कि गैर के हाथों का पानी पीने और उसके हाथ का खाना खाने पर वो धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। हमारे देश में विभिन्न जाति समुदायों और मतावलंबियों के लोग रहते हैं और एक निश्चित सीमा तक उन सब ने हमारे देश की सभ्यता और संस्कृति के विकास में योगदान दिया है। इसी से हमारी भारतीय राष्ट्रीयता शक्तिशाली बनी है। सच्चे राष्ट्रवाद को निश्चय ही धर्म और संप्रदाय के प्रभाव से ऊपर उठना चाहिए। वाह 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 दिनेश, वाह भाई, बहुत खूब, बहुत जोरदार भाषण दे रहे थे। पर किसे? यहाँ तो कोई भी नहीं है, कमरे में तो तुम अकेले ही हो। मैं भाषण नहीं दे रहा था सुरेश, पढ़ रहा था पंजाब केसरी लाला लाजपत राय का भाषण। अरे ये भी कोई पढ़ने का ढंग हुआ? आराम से कुर्सी पर बैठकर भी तो पढ़ा जा सकता था। आराम से कुर्सी पर बैठकर हुक्म चलाने वाले तुम जैसे लोगों के कारण ही देश आज तक समस्याओं से जूझता रहा है। अरे अरे अरे, तुम तो मुझे ही भाषण झाड़ने लग गए। अरे भले आदमी, मैंने तो एक सामान्य सी बात कही है। सुरेश, ये सामान्य सी बात नहीं है। किसी महान व्यक्ति के जीवन या उसके कृतित्व को हृदयंगम करना साधारण बात नहीं होती। तो जोर जोर से पढ़ने या भाषण के ढंग से बोलने से क्या उसमें असाधारणता आ जाती है? हाँ सुरेश, जब तक हमारा किसी महान व्यक्ति के जीवन और उसके कृतित्व से भावनात्मक संबंध नहीं जुड़ता, तब तक उसे पढ़ने या जानने से कोई लाभ नहीं। बात जिस ढंग से कही या लिखी गई है, जिस भावना से वो व्यक्त की गई है, जब तक हम उस ढंग या भावना को नहीं अपनाते, तब तक वो प्रभावकारी नहीं होती। पढ़ते हुए यदि हम उत्तेजित नहीं हुए, हमारा शरीर रोमांचित नहीं हुआ, तो पढ़ना बेकार है। जो लोग नित्य प्रति नियमित रूप से गीता, रामायण या दूसरे किन्हीं ग्रंथों का पाठ करते हैं, वे सब तुम्हारी निगाह में व्यर्थ है? हाँ, सचमुच व्यर्थ है। उसे वो लोग केवल आंखों से पढ़ते हैं, मस्तिष्क और हृदय से नहीं। नतीजा होता है कि 9 दिन चले 2.5 कोस। सुरेश, किसी बात को जीवन में उतारे बिना उसे पढ़ लेने भर से कोई लाभ नहीं। अरे मित्र, तुम तो नाटकीय संवाद बोले जा रहे हो। लगता है किसी नाटक की तैयारी है। तुमने ठीक पहचाना। अगले सप्ताह हमारी संस्था की ओर से एक कार्यक्रम का आयोजन है जिसमें एक नाटक भी खेला जाएगा। कौन सा नाटक? पंजाब केसरी लाला लाजपत राय। अच्छा, अरे तुम्हें ये जानकर आश्चर्य होगा कि मैं उस नाटक में लाला जी की भूमिका निभा रहा हूं। अरे बहुत खूब, तो तुम उसी भूमिका की रिहर्सल कर रहे थे? हाँ, सुनो, तुम वो नाटक देखने अवश्य आना। हाँ भाई, मैं जरूर आऊंगा। लेकिन उससे भी पहले तुम्हें लाला जी के विचारों पर आयोजित एक सेमिनार सुनना चाहिए। कहाँ? कब? मैं जरूर आऊंगा, बोलो। बुधवार को शहीद स्मारक प्रेक्षागार में शाम को 7 बजे। ठीक है। बड़े बड़े इतिहास लेखक, पत्रकार और बुद्धिजीवी भाग ले रहे हैं। इस सूचना के लिए धन्यवाद। अच्छा, तो अब मैं चलता हूँ भाई। ऑफिस जाते हुए तुम्हारे दर्शन करना मेरे लिए जरूरी है ना। सो वो मैंने कर लिए। अच्छा, मैं चल रहा हूँ, देर हो रही है। अच्छा सुरेश। आमंत्रित अतिथि और उपस्थित सज्जनों, आज हम लोग लाला लाजपत राय के क्रांतिकारी विचारों को जानने के लिए यहां एकत्र हुए हैं। हमारे बीच प्रसिद्ध पत्रकार, इतिहास लेखक और बुद्धिजीवी उपस्थित हैं जो हमें लाला जी के विचारों से अवगत कराएंगे। इस अवसर पर मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। मित्रों,
इतिहास साक्षी है। लाला लाजपत राय क्रांतिकारी और प्रगतिशील विचारों के थे, आतंक या उग्रता के समर्थक नहीं। वो बम और बंदूक की राजनीति में विश्वास नहीं रखते थे। उनका कहना था कि आतंकवाद क्रांति नहीं है। हिंसा, हत्या, उग्रता, डाकेजनी के रास्ते से क्रांति लाने की बात करना एक बड़ी भारी अदूरदर्शिता है। इसके द्वारा हम शासक बदलते नहीं, बल्कि उसके स्थान पर उसके जैसा ही दूसरा ला बिठाते हैं। आतंकवाद अपराध की सिवाय कुछ नहीं है। आपने बिल्कुल ठीक कहा। लाला जी हमेशा राजनीति को धर्म से अलग देखने के लिए प्रयत्नशील रहे। वो विभिन्न धार्मिक विश्वासों को समष्टिगत लाभ की दृष्टि से ग्रहण करने के पक्ष में थे, और इस विचारधारा के पीछे उनके जन्मजात संस्कार थे। सांप्रदायिक एकता की भावना तो उन्हें विरासत में मिली थी। हाँ पत्रकार महोदय, वास्तव में लालाजी जिस वातावरण में पले, पनपे और बड़े हुए, वो विभिन्न सांप्रदायिक विचारधाराओं का एक समन्वित रूप था। इसीलिए वे राष्ट्रीय स्वाधीनता की प्राथमिक आवश्यकता सांप्रदायिक एकता को मानते थे। क्यों प्रोफेसर साहब? अध्यक्ष महोदय, इस संबंध में मैं लाला जी के शब्द दोहराना चाहूंगा। उन्होंने कहा था, हम एक दूसरे के लिए जिएं और एक दूसरे के लिए अपने प्राणों की आहुति दें। भारत हिंदू या मुस्लिम राष्ट्र नहीं है, भारत एक है। हमें अपने निजी स्वार्थ, जाति भेद, रंग भेद और वर्ग भेद से ऊपर उठकर भारत माता के लिए अर्पित हो जाना चाहिए। प्रोफेसर साहब, लाला जी ने एक बार कहा था कि अगर आप में से कोई भी इस देश में हिंदू राज का सपना देखता हो और सोचता हो कि गैर हिंदू को कुचल दिया जाएगा, तो उससे कह दो कि वो मूर्ख है, भयानक तौर पर पागल है। ऐसे लोगों का पागलपन इस देश को तबाह कर देगा। खुदा के वास्ते ऐसे मूर्खों की बात मत सुनो। मैं आपकी बात से सहमत हूं। लाला जी का कहना है कि स्वराज के लिए समानता ही उसका आधार है। उनके अनुसार कोई भी व्यक्ति स्वराज में जाति, लिंग, धर्म, धन, परंपरा या जन्म के आधार पर श्रेष्ठता या उच्चता का अधिकारी नहीं हो सकता। भेदभाव और अस्पृश्यता स्वराज का कलंक है। पत्रकार महोदय, आप लाला जी के आध्यात्मिक चिंतन के बारे में कुछ बताएं। जी हाँ प्रोफेसर साहब, लाला जी का आध्यात्मिक चिंतन हर बार जैसे क्रांति की एक नई लहर उछाल देता था। उनका कहना था, मैं ईश्वर को न्यायकारी, सर्वशक्तिमान और सर्वव्यापक किस प्रकार मान सकता हूं, जबकि उसके द्वारा निर्मित सृष्टि में क्रूरता, बर्बरता, असमता और दुराचार का बोलबाला है। इसका मतलब उन्हें ईश्वर पर विश्वास नहीं था? उनका विश्वास उस विभूति के अस्तित्व पर था जो सृष्टि का आदि कारण है, जिसकी कोई व्याख्या नहीं हो सकती। कोई नहीं कह सकता कि वो विभूति कौन है अथवा वो क्या करती है। ब्रह्मांड अनंत और सुंदर है। बहुत अच्छा अनुभव था लाला जी का। इतना ही नहीं, उन्होंने पीड़ित जनता को ईश्वरीय न्याय का सत्य बताकर उनके अंदर आत्मविश्वास जगाया। एक बार उन्होंने कहा, यह जीवन हमें जीने के लिए दिया गया है, ना कि मरण चक्र से मुक्ति पाने के लिए। स्वर्ग इसी को कहते हैं कि जीवन को दीर्घ और आनंदमय बनाया जाए, उसे ऐसा प्रेममय किया जाए कि जीवन स्वयं प्रेममय हो जाए। मैं आप सभी उपस्थित सज्जनों को यहां सेमिनार में विचार व्यक्त करने और उन्हें सुनने के लिए धन्यवाद देता हूं, और इसके साथ ही सेमिनार के समापन की घोषणा करता हूं। असंबाधं मध्यतो मानवानां यस्याद्वतः प्रवतः समं बहु नानावोर्या औषधीर्या विभर्ति
पृथ्वी न प्रथताम राध्यताम न। माँ, तुम ये किस देवता की स्तुति कर रही हो? देवता? हाँ बेटा, ये उस देवता की स्तुति है जिसका अनंत सौंदर्य आज से हजारों वर्ष पूर्व वैदिक ऋषि ने इस भारतवर्ष के उन्नत प्रदेशों, उत्तुंग शिखरों, नीची ऊंची धरती पर बहते झरनों, हरे भरे समतल मैदानों, दूर दूर तक फैली जमीन और शक्ति प्रदान करने वाली औषधियों से पूर्ण भूमि में देखा। और फिर ऐसी ऐश्वर्यशालिनी माता, धरती माता की आराधना में अपना हित जानकर गा उठा। समझ गए ना बेटा, ये हमारे राष्ट्र देवता की वंदना है। ऐसी ही एक वंदना मैंने कल अपनी पुस्तक में पढ़ी थी, लाला लाजपत राय की लिखी हुई मातृवंदना। उसका भाव भी कुछ ऐसा ही है। माता, मैं तुमसे जुड़ी प्रत्येक वस्तु को प्रेम करता हूं। तुम्हारे पर्वतों, चश्मों, घाटियों, मैदानों, फलों, फूलों और रेगिस्तानों को भी मैं प्रेम करता हूं। इससे बढ़कर सौंदर्य और कहां है? मुझे यह कहने के लिए क्षमा कर देना कि मैं तुम्हें प्रेम करता हूं, तुम्हारी आराधना करता हूं। यह निरादर प्रतीत होता है, क्योंकि प्रेम शब्द बहुत छोटा है। परंतु इसके अतिरिक्त किस शब्द का प्रयोग करूं? मां, मैं तुम्हारी संतानों को भी प्रेम करता हूं और उन्हें छोड़ नहीं सकता। जो कुछ मेरा है वो वास्तव में उन्हीं का है। तुम्हारे चरणों में ये मेरी भेंट है, इसे स्वीकार करो। मुझे खुशी है बेटा, तुम महापुरुषों से संबंधित पुस्तकों में रुचि रखते हो। जीवन को समझने और महान बनने के लिए महापुरुषों का जीवन चरित्र ही उपयोगी होता है। उमा, वो देखो, पूर्व के आकाश में सूर्य का कितना बड़ा लाल लाल गोला उभर आया है। हाँ, आज से लगभग 125 वर्ष पूर्व 28 जनवरी 1865 को पंजाब में जगरांव से 10 मील की दूरी पर बसे ढुढके गांव में देश के राजनीतिक आकाश पर एक सूर्य और उदित हुआ था, लाला लाजपत राय, महान क्रांति दूत। भाईजान जी, भाईजान क्या वो मैं दिनेश जी से मिल सकता हूँ? भाई साहब, वो तो मंच पर हैं, नाटक चल रहा है। जी, इस नाटक को देखने के लिए दिनेश जी ने मुझे विशेष रूप से बुलाया था। ओहो, लेकिन आपने आने में देर कर दी। जाइए, जल्दी से अंदर जाकर सीट ले लीजिए। जी शुक्रिया। मेरे मौला, मेरे अल्लाह, रहम। क्यों मियां, आज कौन सी आफत आई है? अरे, क्या घर से कोई खत आया है? नहीं नहीं रहमान, खत तो कोई नहीं आया। तब फिर तुम तो लाला लाजपत राय के पहरेदार हो। क्या पहरेदारी में कोई गफलत हुई या जेलर से झाड़ पड़ी है? नहीं भैया, ऐसा कुछ नहीं है, छोड़ दो मुझे। तब मियां, आखिर हुआ क्या है? कुछ तो बताओ ना। रहमान मेरे दोस्त, मैं तुम्हें क्या बताऊं। जब भी मैं लाला जी को देखता हूं तो उनमें एक फरिश्ता दिखाई देता है मुझे। इंसानियत का ऐसा जीता जागता रूप मैंने आज तक नहीं देखा। ठीक कहते हो मियां। जब मैं उन्हें वतन से हजारों मील दूर या मांडले जेल में पड़ा देखता हूं ना, तो मेरा दिल तड़प उठता है और मेरे जिस्म का हर रोआ रो रो कर कहता है मुझे, मियां, इस सरकारी नौकरी में क्या रखा है?
चंद टुकड़ों के लिए क्यों तुम वतन से बगावत कर रहे हो? मुल्क और कौम के रहनुमा को लेकर यहां से रफू चक्कर क्यों नहीं हो जाते? सच कहते हो मियां। रहमान, मुझे लगता है कि लाला जी को जितनी तकलीफ दी जाएगी उतना ही हमारा मुल्क दुखी होगा। हाँ। नहीं मियां, रोने की जरूरत नहीं है। ये फिरंगी सरकार अपनी गलती पर पछताएगी और लाला जी को जल्दी ही रिहा कर दिया जाएगा। सच सच? तुम सच कह रहे हो रहमान? मैं नहीं, मेरा दिल कह रहा है। मेरा दिल तो ये भी कह रहा है मियां कि हिंदू और मुसलमानों के दिलों को जोड़ने वाला ये फरिश्ता बाहर आकर दोनों कौमों के एक हो जाने का बिगुल बजाएगा, और जरूर बजाएगा। रहमान, खुदा करे वो दिन चलता है। भारत माता की जय! भारत माता की जय! लाला लाजपत राय जिंदाबाद! लाला लाजपत राय जिंदाबाद! आज हमारा एक ही लक्ष्य है, स्वराज्य, केवल स्वराज्य। याद रखो, अगर तुम कच्चे इरादे के होगे तो स्वराज्य की देवी तुम्हें अपने पास तक नहीं फटकने देगी। उसके मंदिर में तुम कभी प्रवेश नहीं कर पाओगे और बाहर ही खड़े रह जाओगे। स्वराज्य की देवी सब देवियों में श्रेष्ठ है। उस तक पहुंचने के लिए तुम्हें शहादत का जामा पहनना होगा और अपने व्यवहार से सिद्ध करना होगा कि तुम उसके मंदिर में प्रवेश के अधिकारी हो। सुना है कांग्रेस दो दलों में बट गई है। हाँ, एक नरम दल और दूसरा गरम दल। लेकिन क्यों? क्योंकि कुछ नेता अपने स्वभाव के कारण कांग्रेस की नरम नीतियों से मेल नहीं बिठा पा रहे हैं। और उधर लॉर्ड कर्जन ने भी बंगाल का विभाजन कर दिया है, वो भी सांप्रदायिक आधार पर। अच्छा, सुनो भाई, इस गरम दल के नेता कौन है? पाल, बाल और लाल। पाल, बाल और लाल? हाँ, बंगाल और पूर्वी भारत में विपिन चंद्र पाल, महाराष्ट्र और दक्षिण में बाल गंगाधर तिलक, पंजाब और उत्तर भारत में लाला लाजपत राय। तभी लाला जी बहुत जोश में हैं। अरे अरे सुनो तो, लाला जी कह क्या रहे हैं? मुझे भारत के राष्ट्रीय आकाश से रक्त की वर्षा होती दिखाई पड़ रही है। प्रकट में आकाश चाहे निर्मल दिखाई देता हो, पर लहू के छोटे छोटे धब्बे भी दिखाई दे रहे हैं। मैं विदेशी शासन को सावधान कर देना चाहता हूं कि अगर अत्याचार की नीति के कोई अशुभ परिणाम निकले तो उसकी जिम्मेदारी हमारी नहीं होगी। भारत माता की जय! भारत माता की जय! लाला लाजपत राय जिंदाबाद! लाला लाजपत राय जिंदाबाद! भारत माता की जय! पगड़ी संभाल जट्टा, पगड़ी संभाल ओए, पगड़ी संभाल जट्टा, पगड़ी संभाल ओए, पगड़ी संभाल जट्टा। फसलां नू खा गए कीड़े, तन ते ना दिसदे लीड़े। फसलां नू खा गए कीड़े, तन ते ना दिसदे लीड़े। फसलां नू खा। अरे दोस्त, देखो, ये तो किसानों का जुलूस आ रहा है। और जुलूस में आगे आगे लाला जी आ रहे हैं। अरे इस किसान आंदोलन का नेतृत्व तो लाला जी ही तो कर रहे हैं। लेकिन किसानों ने ये आंदोलन किया क्यों? तुम्हें मालूम नहीं? कर्जन की अत्याचार की नीति के कारण पूरा पंजाब अशांत है। अरे किसानों का तो बहुत ही बुरा हाल है। लाला जी शायद भाषण देने वाले हैं। हाँ हाँ हाँ। सरकार ये जमीनें कहां से लाई है? इन जमीनों पर हमारे पूर्वजों का खून बहा है। उन्हीं के रक्त से इन्हें सींचा गया है। इन पर हमारा अधिकार है। ये जमीनें या तो हमारी हैं या फिर परमात्मा की हैं। सरकारी अधिकारी हमारी सेवा करने वाले नौकर भर हैं, हम पर हुकूमत करने के लिए नहीं। जेल या मौत से मत डरो। ओए पगड़ी संभाल जट्टा,
पगड़ी संभालो ए पगड़ी संभाल जट्टा पगड़ी संभालो ए पगड़ी संभाल जट्टा पगड़ी संभालो ए आओ चलो हम भी इस स्वर में अपना स्वर मिलाएं। हाँ चलो। पगड़ी संभाल जट्टा पगड़ी संभालो ए पगड़ी संभाल जट्टा। सुनो, सरकार ने सार्वजनिक सभाएं रोकने के लिए विद्रोही सभा निरोध कानून लगा रखा है। फिर भला ये सभा कैसे होगी? होगी कैसे नहीं, देखते जाओ। अरे अरे देखो, वो सामने से कौन आ रहा है? ये तो मेजर फरार है। हाँ। देखो अब क्या होता है। मैं मेजर फरार इस सभा को सार्वजनिक सभा घोषित करता हूं और इसके विसर्जन की आज्ञा देता हूं। मैं ऐलान करता हूं कि ये सार्वजनिक सभा नहीं है और आपका हुक्म गैर कानूनी है। मैं सभा को भंग करने से साफ इनकार करता हूं। यह सभा नहीं होगी, यह सरकारी हुक्म है। सभा होगी। लो, मेजर फरार गया। लाला लाजपत राय जिंदाबाद, लाला लाजपत राय जिंदाबाद, माता की जय। अरे अरे देखो भैया, गाड़ी में कितनी भीड़ है। हाँ। लाला लाजपत राय और पंडित मदन मोहन मालवीय हाथों में काले झंडे लिए इस काले कमीशन का विरोध कर रहे हैं। साइमन कमीशन वापस जाओ। लाला लाजपत राय जिंदाबाद, लाला लाजपत राय जिंदाबाद, भारत माता की जय। लाला लाजपत राय जिंदाबाद, वापस जाओ, साइमन कमीशन वापस जाओ, वापस जाओ, वापस जाओ, साइमन कमीशन वापस जाओ। वो देखो, पुलिस दल आ गया। ये तो पुलिस के सीनियर सुपरिटेंडेंट स्कॉट और उनका सहयोगी सैंडर्स है। सैंडर्स सर, फोर्स को लाठी चार्ज का हुक्म दे दो। चार्ज! वापस जाओ, वापस जाओ, वापस जाओ। पंजाब केसरी, पंजाब केसरी, लाला लाजपत राय की, लाला लाजपत राय की, लाला लाजपत राय की। अरे रे, देखो देखो, उस धूर्त अंग्रेज सार्जेंट ने लाला जी को भीड़ से बाहर खींच लिया। अरे वो देखो, स्कॉट न जाने क्या इशारे कर रहा है। अरे पंजाब केसरी जिंदाबाद, पंजाब केसरी जिंदाबाद, पंजाब केसरी जिंदाबाद, लाला लाजपत राय की, लाला लाजपत राय की। तुम्हारा नाम क्या है? अगर मर्द हो तो लाठी चलाना छोड़ो और अपना नाम बताओ। अरे अरे, लाला जी के सिर पर लाठी लग गई। ओफो, कितना खून बह रहा है। पंजाब केसरी, मैं वो नहीं कि लड़ाई के दिन तो मेरी पीठ देखे। मैं वो हूं कि मिट्टी और खून के बीच तो मेरा सर देखे। याद रखो, मेरे ऊपर किया गया लाठी का एक एक वार ब्रिटिश साम्राज्य के ताबूत में एक एक कील साबित होगा। माँ, देखो देखो, पश्चिम में सूर्य का वो लाल लाल गोला कितना सुंदर लग रहा है। हाँ बेटा, सूर्य उदित होता हुआ भी लाल होता है और अस्त होता हुआ भी लाल।
भाई दिनेश, वाह भाई, तुमने कमाल कर दिया। नाटक देखते हुए ऐसा लग रहा था जैसे वास्तव में ही हम लाला जी को देख रहे हों। लाला लाजपत राय ने देश के लिए अपने प्राण उत्सर्ग कर दिए। वास्तव में वो नरकेसरी थे। लाल बहादुर शास्त्री ने उनके संबंध में ठीक ही कहा था दिनेश। क्या? कि राष्ट्र के नवजागरण का शायद ही कोई ऐसा क्षेत्र हो जिसमें स्वर्गीय लाला जी अग्रणी के रूप में सामने ना आए हों। धार्मिक नवजागरण का क्षेत्र हो या समाज सुधार और पुनरुत्थान का क्षेत्र हो, शिक्षा का क्षेत्र हो या देशभक्ति और राष्ट्रीयता का, लाला लाजपत राय किसी में भी किसी से पीछे नहीं रहे। वे हमारे उन 2-4 महान नेताओं में से थे जो हमारे राष्ट्र की, हमारे समाज की, हमारी जाति की चेतना के साथ इस कदर एक हो गए थे कि उसके किसी भी अंग की वेदना से वे अछूते नहीं रह पाए। वास्तविकता यह है सुरेश कि वैसा क्रांतिकारी व्यक्ति दूसरा हुआ ही नहीं। उनकी मर्मवाणी आज भी देश के वायुमंडल में गूंज रही है। तुम पूछ सकते हो मैं लोकहित के कार्यों में क्यों लगा हूं? मेरा स्पष्ट उत्तर है, निपट स्वार्थ की पूर्ति के लिए। मैं देश के अधःपतन और दीनहीन अवस्था से बहुत पीड़ित हूं। मेरे देशवासियों पर किए गए अत्याचार, उनकी वेदनाएं मेरे अंतरंग में घुस गई हैं। वो भूत की तरह मुझे चिपटी हुई हैं। मुझे उनसे छुटकारा नहीं मिल पा रहा, नहीं मिल पा रहा, नहीं मिल पा रहा। क्रांति दूत लाला लाजपत राय। अभी आप श्री विश्व प्रकाश दीक्षित बटुक का लिखा हुआ ये नाटक सुन रहे थे। निर्देशक थे सुदर्शन कुमार, प्रस्तुतिकरण सहायक महफूज हसन। नाटक में भाग लेने वाले कलाकार थे सर्वश्री नीरज शर्मा, रवि खोसला, सुरेश शास्त्री, राम मैनी, जितेंद्र त्रेहन, बाकर मुजतबा, राकेश शर्मा, जीत कौशिक, मंगत राम, ओपी राय, आनंद शर्मा, कमल साथी, अजय मनचंदा, राजेश आहूजा, HC पांडे, फरहा वकील और राजकुमारी प्रसाद। ये नाटक केंद्रीय नाटक एकांश द्वारा आकाशवाणी के दिल्ली केंद्र पर तैयार किया गया।